जैसे कि आप सब जानते हैं, ये जो मन्नू तराना है जिन्होंने लिखा है गुलजार साहब, और इसका जो म्यूज़िक असली म्यूज़िक है कंपोज बाई विशाल भारद्वाज एंड संग बाई सुखविंदर सिंह, एंड इससे ज़्यादा अच्छा लग रहा, प्यारा लग रहा कि हमारे बच्चे ने इसको गाया, तो अच्छा लगा। आई वॉन्ट टू इंट्रोड्यूस द चेयरमैन AICTE इज अ शॉर्ट इंट्रोडक्शन अब although he needs no introduction still, Professor Anil Dattaraya Sastrabuddhi, Professor of Mechanical Engineering at the Indian Institute of Technology, Guwahati, is currently the Chairman of the All India Council for Technical Education, AICTE. This is like UGC, it is an organ of technical education with a high standards. Professor Anil Sastrabuddhi graduated from the BVB College of Engineering and Technology, Hubli, affiliated to Karnataka University, Dharwad, Karnataka, in mechanical engineering with first rank and gold medal in 1980. Subsequently, he obtained master's and doctoral degree from the Indian Institute of Science, Bangalore in 1982 and 1989 respectively. You know, it's a Fortune 500 universities in the world, IIC. Professor Anil Sastrabuddhi, in his illustrious career of 31 years, held several important academic, research and administrative positions at Indian Institute of Science, Bangalore, Tata Consulting Engineers, Northeastern Regional Institute of Science and Technology, NERIST, Itanagar, Arunachal Pradesh, and IIT Guwahati. He also served as a director of the College of Engineering, Pune. It's a very reputed institute, COEP, since 2006, on deputation from the Indian Institute of Technology, Guwahati.
prior to taking over as the chairman of the AICTE. As an academician and researcher in NERIST and IIT Guwahati, and as an administrator in the capacity of director COEP Pune, he has taken up several new initiatives for academic, curricular, and co-curricular activities, entrepreneurship, research, and good governance. Professor Anil Sastrabuddhi is presently working as chairman and expert member on various national level committees. Some of these include chairman, basic scientific research, empowered committee of UGC, SWAM board, and chairman BOG, Board of Governors of NIT Itanagar. As a fellow of IST, Indian Society of Technical Education, IET, Institution of Engineers, INAE, and member of ASME, ASEE, and ASI, he is actively involved in the activities of the professional bodies and societies. He is credited with so many digital initiatives during his tenure as the chairman of the AICTE. He is known for his initiatives in MOOCs and bringing transparency, and I was just mentioning, complimenting to him. Nowadays, nobody wants to visit to AICTE headquarters rather than they are doing everything from the online. That is a good initiative from you, sir. And he was awarded with Maha Entrepreneur Award 2011 of Praj Industries Pune for his leadership and innovative abilities in the area of technology development and entrepreneurs initiatives. Recognizing his good work, the Government of India has extended his tenure in July for another 3 years, I believe, and it is a big compliment to him and his team. Before inviting him to give a lecture and interactive session, I request our Vice Chancellor to compliment with a shawl and welcome him. Now I want to request our Pro Vice Chancellor, Professor Sakil Ahmed, to come to the stage and give the memento. That is a charminar memento. It's a charming one, sir. और मैं बहुत अदब के साथ सर को मैं इनवाइट करता हूँ अपने बातचीत रखें बच्चों के साथ आप मिक्स हिंदी अंग्रेजी बोल सकते हैं सर थैंक यू वेरी मच वेलकम बिग गिव अ बिग हैंड सलाम अलैकुम नमस्कार गुड मॉर्निंग मेरे ख्याल से आज बहुत मुझे खुशी हो रही है कि हमारे बीच हमारे मनू के वाइस चांसलर डॉक्टर मोहम्मद असलम परवेज जी साथ में हैं उसी के साथ साथ डॉक्टर शकील अहमद जो प्रो वाइस चांसलर है उनको यहाँ बैठना चाहिए था वहाँ जाके बैठ गए हैं और डॉक्टर एम ए सिकंदर जो रजिस्ट्रार है हमारे बीच में हैं और कंप्यूटर साइंस के डीन एचओडी जिनका आज सीएस और आईटी डिपार्टमेंट का उद्घाटन हुआ डॉक्टर परवीन और प्रोफेसर अब्दुल रजाक ये सबको भी मैं आज बधाई दे रहा हूँ कि आज बहुत ही एक बहुत अच्छा दिन है जिस दिन कंप्यूटर साइंस आईटी डिपार्टमेंट का बिल्डिंग का शुरुआत हो रहा है उद्घाटन हो रहा है और जो कॉन्ट्रैक्टर मिले हैं और सीपीडब्ल्यूडी का ट्रैक रिकॉर्ड है तो जितना टाइम दिया है उससे भी एक दो महीना पहले ही करते ऐसे सुनाई दिया है तो उसके मुताबिक मेरे ख्याल से अगले जून तक ये बिल्डिंग तैयार होकर आपको मिल जाएगी और सीएसआईटी के जो छात्र यहाँ बैठे हैं यहाँ तो पॉलिटेक्निक के स्टूडेंट्स हैं सिविल इलेक्ट्रॉनिक्स कंप्यूटर एंड आईटी के कुछ मैनेजमेंट डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स हैं और सीएसआईटी के बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी के स्टूडेंट हैं उन सबको भी मैं आज बधाई दे रहा हूँ और मौलाना आज़ाद जो यूनिवर्सिटी है उर्दू यूनिवर्सिटी है तो यहाँ आपने मुझे बुलाया इसलिए आप सबको शुक्रिया अदा करता हूँ हम देश में आज हमेशा एक सेंटेंस का बार बार प्रयोग होता है वो है डेमोग्राफिक डिविडेंड आप सब लोगों ने सुना होगा इसका मतलब है कि भारत की जो लोक संख्या है उसमें से जो यंग पॉपुलेशन है
जिनकी उम्र 25 साल से नीचे है, ऐसे करीब करीब 50% लोग हैं। तो एक तरफ से ये बहुत बड़ा रिसोर्स है, क्योंकि इतना बड़ा रिसोर्स किसी देश में नहीं है, इवन चाइना में भी नहीं है। तो इसलिए एक बहुत बड़ा ये रिसोर्स एक तरफ है, लेकिन यदि इस रिसोर्स को सही ढंग से ट्रेनिंग नहीं दिया तो ये रिसोर्स डैमेज भी कर सकता है, क्योंकि काम नहीं है तो गड़बड़ हो जाएगा। तो इसलिए हमको क्वालिटी एजुकेशन के ऊपर ध्यान देना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण है कि एजुकेशन, और एजुकेशन में क्वालिटी एजुकेशन। तो गत 20-25 साल में हमारे देश के जो भी एजुकेशन मिनिस्टर्स रहे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जो भी गवर्नमेंट रहा, उनके तीन शब्द बार बार हमको सुनाई देते थे, एक्सेस, इक्विटी और क्वालिटी। जहाँ तक एक्सेस का सवाल है, हम लोगों को, सभी लोगों को उच्च शिक्षा जो है, जिसको इच्छा है उसको मिलनी चाहिए। तो उसके लिए नंबर ऑफ़ कॉलेजेस बढ़ने चाहिए, नंबर ऑफ़ यूनिवर्सिटीज़ बढ़नी चाहिए। तो उस दिशा में हमने काफ़ी काम किया है। जहाँ हार्डली 25 भी यूनिवर्सिटी नहीं थी जब हमको स्वातंत्र मिला 1947 में, तो आज के दिन 900 विश्वविद्यालय है। इसका मतलब हम काफ़ी आगे पहुँच चुके हैं। हार्डली 50-100 कॉलेज थे, आज 50,000 कॉलेज हैं, जहाँ सीट्स 5-10 हज़ार स्टूडेंट को ही हायर एजुकेशन में जाने का मौका मिलता था, आज करीब करीब 3.5 करोड़ स्टूडेंट्स हायर एजुकेशन में हैं। तो जब एक्सेस का सवाल आता है, हमने बहुत अच्छा किया। जहाँ इक्विटी का सवाल है, वहाँ भी काफ़ी कुछ किया है। जैसे सोशली डिप्राइव्ड सेक्शंस है, SC ST है, हिल्स स्टेट्स है, नॉर्थ ईस्ट है, जम्मू कश्मीर है, दूर दूर के राज्य है जहाँ एजुकेशन फैसिलिटी नहीं थी, वहाँ भी फैसिलिटी निर्माण करना, उनको भी लाना। और लड़कियों का एजुकेशन वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत कम लड़कियाँ कॉलेजेस में आती थी, आज के दिन उनकी संख्या 30-40% हो गई है। मुझे लगता है कि अब वो दिन दूर नहीं है जब 50% लड़के और 50% लड़कियाँ भी सभी कॉलेज और यूनिवर्सिटी में रहेगी। तो ये इक्विटी का मामला हुआ। लेकिन जब क्वालिटी का मामला आता है, थोड़ा सा वहाँ गड़बड़ा गया है। तो कुछ बहुत अच्छे यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस हैं, जैसे ये यूनिवर्सिटी का ही देख लीजिए, मनु का 19 साल हुए, 19 साल में जब स्टार्ट हुआ 1998 में, हार्डली 100-150 स्टूडेंट्स थे, वो भी डिस्टेंस एजुकेशन में। आज के दिन 40,000 के ऊपर डिस्टेंस एजुकेशन के छात्र है यहाँ पे, और करीब करीब 5,000 छात्र छात्राएं इस कैंपस के अंदर में रह के पढ़ाई कर रही है। तो इसका मतलब, और कल रात में मैं यहाँ पहुँचा, खाना खाने के बाद मैं टहलने के लिए निकला, काफ़ी एक घंटा भर में टहलते रहा, अलग अलग बिल्डिंग्स, गार्डन्स, और जहाँ पेड़ पौधे देख के बहुत मन उत्सलित हो गया, खुश हो गया। तो ये बहुत ही अच्छा कैंपस बन गया। तो मेरे ख्याल से ऐसे हार्डली 18-19 साल में ही, जब हम बोलते हैं टीन्स में है अभी भी, ये युवा अवस्था अभी उसमें चल रही है, तो उसी वक्त में यदि इतना अच्छा प्रोग्रेस हो सकता है, तो अगले 10-15 साल में ये इंडिया का एक बहुत बेहतरीन विश्वविद्यालय होके रहेगा। और उतना ही नहीं है कि ग्लोबल कंपटीशन में भी चैलेंज लेके उतर सकेगा, ये पॉसिबिलिटीज है। तो इसलिए मैं कह रहा था क्वालिटी की बात, तो ऐसे अच्छे यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस भी है देश में, जो हमारा भारत का नाम, हिंदुस्तान का नाम दुनिया में रोशन कर रहे हैं। और अनफॉर्चुनेटली कुछ ऐसे भी कॉलेज है जो इतनी अच्छी क्वालिटी का एजुकेशन नहीं दे रही है, तो वो चिंता का विषय है। जब हम इंडस्ट्री से सुनते हैं कि ओनली 25% स्टूडेंट्स डिग्री लेने वाले एम्प्लॉयबल है, बाकी 75% नहीं है, तो वो सही नहीं है, ये आंकड़ा थोड़ा सा एग्जैजरेटेड है। तो एक्चुअली 40-45% तक के लोगों को कैंपस से ही प्लेसमेंट के माध्यम से सारे दुनिया, इंडिया में एवरेज प्लेसमेंट मिल रहा है। इसका मतलब 50% तो है, लेकिन और 50% लोगों को भी अच्छा एम्प्लॉयबल बनाने की जो जिम्मेदारी है, वो पूरे हमारे ऊपर है, वाइस चांसलर के ऊपर है, HODs के ऊपर है, डीन्स के ऊपर है, टेक्निकल एजुकेशन चलाने वाले सारे इंस्टीट्यूट के ऊपर है, AICT के ऊपर है, UGC के ऊपर है, गवर्नमेंट के ऊपर है, सबके ऊपर है, समाज के ऊपर भी है। तो इसलिए हमको ये क्वालिटी के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा हमको भर देना पड़ेगा, उसके ऊपर ध्यान देना पड़ेगा। लेकिन और तीन पैरामीटर हमारे प्रेजेंट HRD मिनिस्टर ने उसमें ऐड किए हैं, तो वो भी बहुत महत्वपूर्ण है।
पहला है वो बार बार कहते हैं कि अफोर्डेबिलिटी, अफोर्डेबिलिटी यानी फ़ी जो होती है उसकी वो इतनी ठीक होनी चाहिए कि गरीब परिवार के लोगों को भी उसमें एजुकेशन पाने के लिए सुविधा होनी चाहिए। तो अफोर्डेबिलिटी इज़ इम्पॉर्टेंट। जब अफोर्डेबिलिटी नहीं है तो बिल्डिंग तो खड़ी हो जाएगी लेकिन वहाँ अंदर कौन है, कोई आएगा नहीं, तो इसलिए अफोर्डेबिलिटी इम्पॉर्टेंट है। और ऑटोनॉमी, सारे यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस को अपना कार्यकाल जो भी कैसे चलाना है, कौन सा सिलेबस चाहिए, किस ढंग से उसको पढ़ाना चाहिए, एग्जामिनेशन सिस्टम कैसे होनी चाहिए, नए कौन से कोर्स को लाना चाहिए, इस मामले में ऑटोनॉमी देने की व्यवस्था होनी चाहिए। जितने ज़्यादा ज़्यादा कॉलेजेस को हम ऑटोनॉमी देंगे उतना उतना अच्छा अच्छा चीज़ होने लगेगा, उस जगह में होने लगेगा। तो इसलिए ऑटोनॉमी इम्पॉर्टेंट है। लेकिन एक तरफ जब हम ऑटोनॉमी की बात करते हैं तो दूसरी बात आती है, वो है अकाउंटेबिलिटी की। तो इसलिए मिनिस्टर ने अफोर्डेबिलिटी एंड अकाउंटेबिलिटी को भी ऐड किया है इसमें। अकाउंटेबिलिटी का मतलब ये है कि हम कॉलेज में क्या सिलेबस प्रदान करने जा रहे हैं, यहाँ कौन सी फैकल्टी है, उनका क्वालिफिकेशन क्या है, कौन से कोर्स चला रहे हैं, उस कोर्स का कंटेंट क्या है, एग्जामिनेशन सिस्टम क्या है, हम कितनी फ़ी चार्ज कर रहे हैं। यदि कोई बाय चांस बाय मिस्टेक किसी प्रॉब्लम के वजह से इफ समवन कैंसल्स द एडमिशन, तो फी रिफंड की पॉलिसी क्या है, ये सब ट्रांसपेरेंटली अपने अपने इंस्टीट्यूट यूनिवर्सिटी कॉलेज के वेबसाइट में दिखाना, लोगों को बताना और उस ढंग से चलना। सी कई बार ऐसा होता है कि हम लिखते जरूर हैं लेकिन करते नहीं हैं, तो दोनों में अंतर नहीं होना चाहिए, जो हम लिखेंगे वही करना चाहिए, इसी को कहते हैं अकाउंटेबिलिटी। तो ये सब चीज़ें होनी चाहिए, ऐसा हमारा आग्रह है, उस दिशा में हमारा काम चल रहा है। तो मैं अभी गियर चेंज करके AICTE के तरफ आता हूँ। AICTE टेक्निकल एजुकेशन का रेगुलेटर है। रेगुलेटर यानी कॉलेज को शुरू करने के लिए परमिशन देना, कॉलेज को कंटिन्यू करने के लिए उसको भी अलाउ करना, उसमें ज़्यादा ब्रांच खोलना है तो उसको करना, ये सब चीज़ें AICTE के अंतर्गत आती है। लेकिन गत 10-15 साल में बहुत सारे कॉलेजेस को परमिशन देने के वजह से कई कॉलेजेस में एडमिशंस कंप्लीट नहीं हो रही है, 40%, 30%, ऐसे भी कॉलेज है जहां 10% सीट भी फुल नहीं हो रही है। तो वो सब लोगों को कॉलेज चलाना बहुत मुश्किल होगा, क्योंकि ऐसे 10% स्टूडेंट आएंगे जब क्लास में 60 का स्ट्रेंथ है लेकिन ओनली 6 बच्चे आएंगे, तो कहाँ से फैकल्टी लाएंगे, उतने फैकल्टी को सैलरी कहाँ से देंगे, ये एक बड़ा चैलेंज कुछ कॉलेजेस को आ रहा है। तो ऐसे कई कॉलेजेस AICTE के पास आके, हमने शुरू तो किया था, अभी बंद करने के लिए परमिशन दीजिए करके भी आ रहे हैं। तो एक तरफ ये कार्य भी चल रहा है, कुछ लोग कॉलेज बंद करने जा रहे हैं, कॉलेज बंद भी होंगे, लेकिन जो बच जाएंगे वहाँ क्वालिटी एजुकेशन कैसे दिया जाएगा, क्वालिटी कैसे सुधरेगी, उसके ऊपर हमारा ज़्यादा ध्यान अब हो रहा है। तो रेगुलेटर के साथ साथ एक नया शब्द प्रयोग हमने किया है, वो फैसिलिटेटर। हम ज़्यादा रेगुलेटर से हम फैसिलिटेटर बनना चाहते हैं, लोगों को मदद करना चाहते हैं। तो ये हमारा जो पहराव है, जो ड्रेस है, हमारा ड्रेस बदल के हमने फैसिलिटेटर का ड्रेस पहन लिया है। और इसलिए आपने जो कहा कि AICTE में अप्रूवल के लिए आज आना नहीं पड़ता है, सब ऑनलाइन हो जाता है, तो लोग कहते हैं कि फिर भी हम कभी कभी आना चाहते हैं, तो हम कई वर्कशॉप्स ऑर्गेनाइज करते हैं, ट्रेनिंग प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करते हैं, उस काम के लिए ज़रूर हमारे पास आइए। लेकिन परमिशन के लिए वो जो प्रॉब्लम प्रैक्टिसेस थी, बहुत सारा करप्शन भी था, उसको सब पूरा निकाल दिया गया है, उसमें आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बार बार हम कह रहे हैं और उस दिशा में हम जा रहे हैं। तो अभी क्वालिटी के बारे में जब कहे तो हमने एक 10-पॉइंट एजेंडा किया। मैं सब के बारे में नहीं बोलूँगा, कम से कम कुछ पॉइंट्स ज़रूर आपके सामने मैं रखना चाहूँगा। सबसे महत्वपूर्ण है करिकुलम, क्योंकि जब हमारी इंडस्ट्री है वो कहती है कि हमारे स्टूडेंट जो है उनको 20वीं सदी का सिलेबस से यदि पढ़ाया जाएगा और हम 21वीं शताब्दी में पहुंच गए हैं तो इनको जॉब कैसे मिलेगा। तो इसलिए हमारे करिकुलम मॉडर्न होना चाहिए, अप टू डेट होना चाहिए, जो इंडस्ट्री को ज़रूरत है वो सब हमको कॉलेज में पढ़ाना चाहिए। तो इसलिए हमारे करिकुलम में करीब करीब हर साल कुछ ना कुछ परिवर्तन होना चाहिए, जो इंडस्ट्री को ज़रूरत है वो अपने सिलेबस में आना चाहिए। लेकिन हर साल करना थोड़ा मुश्किल है,
तो कम से कम 3-4 साल में तो एक बार करना चाहिए पूरा का पूरा ओवरऑयलिंग, लेकिन हर साल में कुछ छोटी सी चीज़ तो नई चीज़ लानी चाहिए जो करिकुलम में, जिससे छात्रों को लेटेस्ट टेक्नोलॉजी को पढ़ाया जा सके। तो बहुत सारे यूनिवर्सिटी एक काम नहीं कर रहे थे, तो जब वो नहीं कर रहे तो कम से कम हमने जिम्मेदारी ले ली। हमने IIT के सबसे बेहतरीन प्रोफेसर्स को इकट्ठा किया, इंडस्ट्री के लोगों को लाया, कमिटीज़ बनाई और सारे इंजीनियरिंग, आर्किटेक्चर, फार्मेसी जो AICT के अंतर्गत था, मैनेजमेंट, ये सब के करिकुलम को हमने रिविजिट करके 4 महीने पहले हमने अनाउंस किया है। और हमने सभी यूनिवर्सिटीज़ को कहा कि इसको आप अडॉप्ट करो। मैं फिर एक बार दोहरा रहा हूँ, अडॉप्ट करो। इसका मतलब है एग्जैक्टली वही होना चाहिए, ऐसा हमारा कभी कहना नहीं है। कई लोगों का ये कन्फ्यूजन होता है कि AICT ने दिया इसका मतलब सब वर्ड बाय वर्ड ऐसा ही होना चाहिए, ऐसा नहीं है। उसमें से 70-80% तो आपको जो मॉडर्न है सब लेना चाहिए, और आपका कॉलेज कहाँ है, कौन से रीजन में है, आपका विजन क्या है, आपके स्टूडेंट को कैसे बनाना है, उसके हिसाब से कुछ 10-20% कोर्स को आप ज़रूर अलग ढंग से पेश कर सकते हैं और करना भी चाहिए। जैसे समझ लीजिए एक आध इंस्टीट्यूट है जो समझता है कि हमारा उद्देश्य ये है कि हमारे कॉलेज से मैक्सिमम स्टूडेंट्स सिविल सर्विसेज में जाने चाहिए। मैंने ये सुना है कि इस यूनिवर्सिटी में सिविल सर्विसेज के लिए एक स्पेशल सेंटर है, तो मेरे ख्याल से एक ऐसा साल आना चाहिए जहाँ इंडिया के जो करीब करीब UPSC से हर साल में 100-150 IAS ऑफिसर्स निकलते हैं, उसमें से 30-40 तो एक यूनिवर्सिटी हमारे यूनिवर्सिटी से आने चाहिए, ऐसा एक हमारा मकसद है। तो उस टाइप का ट्रेनिंग कैसे दी जा सकता है, ऐसा करिकुलम में आना चाहिए। और एक यूनिवर्सिटी है, वो लगता है कि हमको जॉब क्रिएटर्स को बनाना है, एंटरप्रेन्योर्स को बनाना है। हमारे स्टूडेंट इंफोसिस, TCS, विप्रो के पास जाके जॉब दीजिए नहीं कहेंगे, हम विप्रो, इंफोसिस, TCS को 10 साल के बाद कॉम्पिटिशन करेंगे, ऐसा हम इंडस्ट्री खोलने वाले हैं। यदि ये हमारा मकसद है तो हमारे कोर्स और कुछ होने चाहिए। तो और कुछ है नहीं भाई, हमको नॉर्मल जो इंडस्ट्री एग्जिस्ट है वहीं हमारे स्टूडेंट को जॉब मिले तो भी हमको काफ़ी खुशी है। तो फिर उनको जॉब कैसे मिलता है, उसके लिए हार्ड स्किल्स क्या चाहिए, सॉफ्ट स्किल्स क्या चाहिए, कम्युनिकेशन स्किल्स क्या चाहिए, टीम वर्क कैसा चाहिए, वो सब हम अच्छा तरह से ट्रेनिंग देंगे। तो इस तरफ से हर इंस्टीट्यूट को अपना अपना जो भी फिलॉसफी है उसको तय करके हमारे करिकुलम में अपना छोटा सा बदलाव करके उसको लाना चाहिए। तो ये पहली बात होगी करिकुलम की। जब करिकुलम चेंज हो जाएगा तो वो पढ़ाने के लिए टीचर्स भी चाहिए। तो ये हो सकता है कि हमारे टीचर्स को जिसको अपॉइंट किया है वो 20 साल पहले उन्होंने MTech PhD किया होगा, लेकिन हम जो सब्जेक्ट अभी ला रहे हैं वो उसका ट्रेनिंग उनको ही खुद को नहीं है, तो वो कैसे पढ़ा पाएंगे। तो इसलिए हमने अगेन 2 इम्पॉर्टेंट इनिशिएटिव लिए हैं। एक इनिशिएटिव है जब नया फैकल्टी किसी को अपॉइंट करेंगे तो उनको ये लेटेस्ट सभी चीज़ मालूम होनी चाहिए, इसलिए एक 8 मॉड्यूल का एक सेमिस्टर लॉन्ग टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम, वी कॉल इट एज टीचर सर्टिफिकेशन प्रोग्राम, ये 8 मॉड्यूल को MTech के बाद, PhD के बाद फैकल्टी मेंबर जिसको बनना है उसको पहले ये करना पड़ेगा। जैसे हम BEd, DEd वगैरह सुनते हैं वैसे इंजीनियरिंग कॉलेज में फैकल्टी बनना है तो इसमें आना चाहिए, 8 मॉड्यूल को पास करना चाहिए, फिर एक सेमेस्टर किसी सीनियर फैकल्टी के नीचे मेंटरशिप में काम करके उसको प्रयोग करना चाहिए, हम जो सीखा है उसको एक्सपेरिमेंट करके ठीक तरह से चला रहे ये दिखाना चाहिए। ये जब हो जाएगा तब उसको हम सर्टिफाई करके अब रेगुलर टीचर बन जाएगा। दूसरा है जो ऑलरेडी टीचर है उनके लिए भी हमने कहा है कि आपको अगला प्रमोशन यदि मिलना है तो आपको भी ये कोर्स करना चाहिए। फिर ये सवाल होता है कि हम ऑलरेडी टीचिंग कर रहे हैं, हमको एक सेमेस्टर की छुट्टी हमारी कॉलेज यूनिवर्सिटी शायद नहीं देगी तो मेरा प्रमोशन कैसे होगा। तो हमने हमारा जो स्वयं नाम का MOOCs प्लेटफॉर्म है इसमें भी ये कोर्सेस हम दर्ज करेंगे, और जिसको फैकल्टी होते हुए करना है इवनिंग में अपना शाम को पढ़ाई करे, उसमें एग्ज़ाम दे दे और पास हो जाए, तो उसको भी प्रमोशन मिलने के लिए सपोर्ट सिस्टम हमने किया है। लेकिन उनको भी ये 8 मॉड्यूल को सीखने चाहिए, तो हमको स्टूडेंट को अच्छा से अच्छा क्वालिटी एजुकेशन देने में मदद होगी। थर्ड इनिशिएटिव जो है वो है स्टूडेंट इंडक्शन प्रोग्राम। ये एक नया पहलू है, आप यहाँ भी देखते हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स मैंने देखा है कि फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स है,
जो उनके माता पिताजी ने क्लास 8, 9, 10वीं भी पढ़ाई नहीं की है, लेकिन यहाँ आके उनके बच्चे यहाँ डिग्री पा रहे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं, डिग्री PhD कर रहे हैं। तो ऐसे स्टूडेंट यहाँ आने के बाद फर्स्ट ईयर में कई बार प्रॉब्लम आती है, क्योंकि यहाँ जब स्टूडेंट आते हैं, सारे स्टूडेंट ऐसे नहीं होते, कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं, कुछ स्टूडेंट रिच बैकग्राउंड से आते हैं, कुछ स्टूडेंट कॉन्वेंट एजुकेशन इंग्लिश मीडियम से आते हैं, कुछ स्टूडेंट देहात से आते हैं, कुछ स्टूडेंट हैदराबाद बेंगलोर बम्बई जैसे शहर से आते हैं। तो पहले एक हफ्ते में दो हफ्ते में जब क्लास शुरू हो जाता है तो गांव से आया हुआ गरीब परिवार से आया हुआ जो स्टूडेंट है उसको एकदम अचरज होता है कि ये क्या चल रहा है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा। और कई बार इसका कॉन्फिडेंस लूज हो के उसके पहले एग्ज़ाम में यदि कम मार्क्स मिल गए तो जिसको 80-90% मार्क्स 10वीं में 12वीं में है वो तुरंत एक हर सब्जेक्ट में फेल होने लगता है, उसका कॉन्फिडेंस लूज होता है। तो इसलिए हमने एक करीब करीब 3 हफ्ते का स्टूडेंट इंडक्शन प्रोग्राम डिज़ाइन किया है। ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसमें से लेवल प्लेइंग फील्ड जनरेट हो जाता है, स्टूडेंट और फैकल्टी के बीच में संवाद निर्माण होता है। आज के दिन कई बार ऐसा होता है कि स्टूडेंट डरता है फैकल्टी के सामने जाके कुछ बोलने के लिए, तो इसमें उनकी दोस्ती हो जाएगी फैकल्टी और स्टूडेंट की। क्योंकि ये इंडक्शन प्रोग्राम 3 हफ्ते का जब चलेगा तब हर 25 स्टूडेंट के पीछे एक फैकल्टी मेंबर रहेगा, तो उनके साथ वो हमेशा सुबह से शाम तक रहेगा। आप सब लोग कंप्यूटर गेम्स जानते हैं, लेकिन प्लेग्राउंड में जाके गेम्स खेलो, कबड्डी खेलो, फुटबॉल खेलो, हॉकी खेलो, क्रिकेट खेलो बोलने से सर ये हम नहीं जानते, हम मोबाइल में गेम्स खेल सकते हैं लेकिन ये गेम्स नहीं खेल सकते। तो इस 3 वीक्स इंडक्शन प्रोग्राम में सबको सुबह उठना पड़ेगा, प्लेग्राउंड में जाके एक्सरसाइज करना पड़ेगा, योगासन करना पड़ेगा, ये सब करना पड़ेगा। फिर बाद में बातचीत होगी, चर्चा होगी, कुछ एक्सपर्ट्स के लेक्चर्स होंगे, कुछ अच्छी मूवीज़ दिखाई जाएगी जिससे लोगों को इंस्पिरेशन मिल जाएगा। फिर कभी एक हाथ छोटा पिकनिक होगा, अपने आसपास के गांव में क्या है वो देखा जाएगा। तो स्टूडेंट को एक दूसरे से फ्रेंडशिप बनाने में और हमारे समाज पे के प्रति क्या न्याय देने का हमारे मन में आना चाहिए ये भी उसमें से प्रज्वलित करने की ज़रूरत है। क्योंकि जो स्टूडेंट ने कभी छोटा गांव नहीं देखा है उसको पहली बार जब गांव देखेगा उसको तब पता चलेगा कि मैं तो बड़ी अच्छा घर में बिल्डिंग में रहता हूं लेकिन यहां गांव में लोग कितने गरीबी में कैसे रह रहे हैं, इसकी सांत्वना निर्माण करने का भी इस प्रोग्राम से जोड़ जाएगा। 4th इनिशिएटिव जो है वो इंटर्नशिप्स है। सारे स्टूडेंट को स्पेशली जब हम एम्प्लॉयबिलिटी बोलते हैं तो इंडस्ट्री में क्या हो रहा है इसको जब तक हम नहीं देखेंगे तो आप कभी भी वहाँ जाके इमिडिएटली कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे कि उसको क्या करना चाहिए। तो इसलिए जब हम इंजीनियरिंग कॉलेज में हैं, पॉलिटेक्निक में हैं, मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट में हैं, इवन आर्ट्स कॉमर्स में हैं, क्योंकि कई बार एग्जांपल ऐसे है कि कॉमर्स कॉलेज का भी उदाहरण देता हूँ कि बीकॉम तो ज़रूर हो जाता है, थ्योरेटिकली उसको बैलेंस शीट सब मालूम है, लेकिन किसी इंडस्ट्री में या बैंक में जाके आप बैलेंस शीट बनाओ बोलने से ये कैसे बनता है मुझे पता नहीं, ये हाल होता है। इंजीनियर को आप मैकेनिकल इंजीनियर हो गए, रास्ते में गाड़ी ख़राब हो गई तो अभी स्पार्क प्लग को चेंज करना है या साफ़ करना है ये मुझे मालूम नहीं कैसे है, घर में बिजली चली गई तो मेरा फ्यूज़ कैसे चेंज करता है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर को मालूम नहीं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, इसलिए हमारे स्टूडेंट्स को इंटर्नशिप करने के लिए जब इंडस्ट्री में जाएंगे 4-6 महीने वहाँ बिताएंगे इधर एक सेमेस्टर में या 2-3 समर वेकेशन में तब आपको इंडस्ट्री प्रैक्टिसेस का पता चलेगा। तो इंटर्नशिप इज़ आल्सो इम्पॉर्टेंट, ये भी हमने लागू किया है। हर यूनिवर्सिटी में इनोवेशन सेल होना चाहिए, हर कॉलेज में इनोवेशन सेल होना चाहिए। आज दुनिया जो चल रही है वो इनोवेशन पे चल रही है, जिस देश में इनोवेशन ज़्यादा है उसकी इकोनॉमी अच्छी तरह से बढ़ रही है। अब जो टॉप हमारा तो अभी इंडिया भारत 6th पोजिशन में आ गया है GDP में, तो यदि हमको 5th में जाना है, 4th में जाना है, 3rd में जाना है तो इनोवेशन इज़ इम्पॉर्टेंट। दुनिया भर में हर साल हर कंट्री का इनोवेशन नंबर इनोवेशन इंडेक्स रैंकिंग दिया जाता है। फॉर्चुनेटली हमारे देश का नंबर गत 5 साल से कंटिन्यूसली बढ़ रहा है, अच्छा हो रहा है, बढ़ रहा है मीन्स नंबर ज़्यादा नहीं हो रहा है। हम 86 में थे, उसके बाद 80 में आ गए, 76 में आ गए, 70 हो गया, 67 हो गया, 60 हो गया और इस साल हम 57 में आ गए। तो इसका मतलब 5-6 साल में 86 से लेकर 57 तक पहुंच गए। लेकिन हमारी कैपेसिटी जो है, हमारी इंटेलेक्चुअल पावर जो है
वो दुनिया से किसी से कम नहीं है। इनफैक्ट हमारा 10वें नंबर के अंदर में ही आना चाहिए, उतनी हमारे इसमें टैलेंट है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने पॉलिटेक्निक के फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर स्टूडेंट्स ने जो प्रोजेक्ट किए हैं, इंटरनेट ऑफ थिंग्स के ऊपर है, सिविल इंजीनियरिंग के कंस्ट्रक्शन के ऊपर है, जो रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए है, फ्लड होने से कैसे घर बनाने चाहिए उसके ऊपर है, तो ये सब देखने से तो टैलेंट तो बहुत है, लेकिन इस टैलेंट को अपॉर्चुनिटी में नहीं मिल रहा है, इसलिए प्रॉब्लम है हमारे देश में। तो इसलिए अपॉर्चुनिटी निर्माण करने का काम कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़, AICT, गवर्नमेंट सबको करना चाहिए, समाज को भी करना चाहिए। ये करेंगे तो हमारा नंबर 57 से 30 में, 30 से 20 में, 20 से 10 में आने में वक्त नहीं लगेगा, उसको 3-4 साल लगेंगे, उसमें हम आ जाएंगे। क्योंकि पूरे दुनिया में एक शब्द प्रयोग बहुत ज़्यादा होता है, वो है जुगाड़, और उस जुगाड़ में भारत सबसे आगे है। जो लेकिन हमको सिर्फ जुगाड़ नहीं चाहिए, जुगाड़ यानी क्या है कि जो छोटा मोटा प्रॉब्लम है उसको हम समूह हमारे दिमाग से, दिल से समूह मैनेज करके चला रहे, ऐसा नहीं चाहिए। हमको ऐसे प्रोडक्ट्स निर्माण करने हैं जो दुनिया भर के लोग यहाँ आके खरीदे, क्योंकि हमारे इंजीनियर जाके USA में, माइक्रोसॉफ्ट में, एप्पल में, गूगल में, करीब करीब दुनिया के, हमारा पॉपुलेशन है 1/6, हमारा 1.35 बिलियन पॉपुलेशन है, दुनिया का है 7.5 बिलियन, तो हम 1/6 ऑफ द वर्ल्ड है। लेकिन उस कंपनियों में हमारे स्टूडेंट जो है 1/6 नहीं है, 1/3 है। तो इसका मतलब टैलेंट कहाँ ज़्यादा है, इंडिया में ही है, वो इंडिया में इस्तेमाल नहीं हो रहा है, वहाँ अलग जगह में हो रहा है। तो इसको यहाँ इस्तेमाल करने के लिए हमको जो जो करना चाहिए वो करेंगे। तो इसलिए AICT ने लास्ट 3 साल में, अभी चालू हो गया है, 3rd एडिशन अभी लॉन्च होने जा रहा है, स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन। कितने लोगों ने सुना है, नहीं सुना है तो आप सब इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए, स्मार्ट इंडिया हैकाथॉन। तो इसमें गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स के प्रॉब्लम स्टेटमेंट्स हम स्टूडेंट्स को देते थे, स्टूडेंट्स अपने आइडियाज़, आउट ऑफ द बॉक्स आइडियाज़ देती थी, अलग अलग जगहों में उनको बुलाते थे, 36 घंटे बिना सोए हुए हमारे स्टूडेंट काम करके उसका सोल्यूशन दे रहे हैं, और उसको गवर्नमेंट डिपार्टमेंट यूज़ कर रहा है। इसका मतलब इस्तेमाल नहीं हो रहा था, हमने इस्तेमाल करना शुरू किया। इस बार 3rd एडिशन में हमने प्राइवेट इंडस्ट्री को भी इनवाइट किया है। सिर्फ गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के प्रॉब्लम क्यों, हम तो प्राइवेट इंडस्ट्री के भी प्रॉब्लम को लेंगे, चुनौती करके आपको देंगे, और हमको विश्वास है हमारे छात्र स्टूडेंट बहुत इंटेलिजेंट है, वो उसका भी समाधान निकालेंगे और नए नए कंपनियां खोलेंगे, बड़े कंपनियों को मदद करेंगे, ये सब होने की संभावना है। तो इसलिए आप सब यंग जनरेशन को मैं बधाई दे रहा हूँ कि आप सब में ताकत है, उस ताकत को पहचानो। पहचानने की इम्पोर्टेंट है, कई बार हमको लगता है कि ये नहीं हो सकता सर, इट इज़ नॉट पॉसिबल, वो बार बार बहुत लोग कहते हैं इम्पॉसिबल वर्ड में आई एम पॉसिबल होता है ना, तो इसलिए ऑलवेज बी पॉजिटिव। हम कुछ करके दिखाएंगे तो करके दिखाएंगे, ऐसा प्रण लेना है और कर सकते हैं। तो मैं और 2-3 डिजिटल इनिशिएटिव्स जो गवर्नमेंट की है, वो AICT नहीं है लेकिन डायरेक्टली इनडायरेक्टली हमारा उसमें पार्टिसिपेशन है, उसके बारे में भी बताऊँगा। तो फर्स्ट मैंने स्वयं का उल्लेख ऑलरेडी किया था, तो आप लोगों ने, किसी ने NPTEL का नाम सुना होगा जो IIT के प्रोफेसर्स के लेक्चर है, उससे भी आगे बढ़कर ये एक्चुअली फुल टाइम फुल कोर्स, आप अपने यूनिवर्सिटी के करिकुलम में जो कोर्स है उसको आप स्वयं के माध्यम से 20% तक कोर्स को ले सकते हैं। और ये पूरा स्वयं प्लेटफॉर्म AICT ने डेवलप किया, लेकिन इसमें कोर्सेज जो है वो भारतवर्ष के सबसे बेहतरीन प्रोफेसर और सारे सब्जेक्ट के हैं, सिर्फ इंजीनियरिंग के नहीं है, उसमें आर्ट्स, लॉ, कॉमर्स, म्यूज़िक, पेंटिंग, ड्रामा, आपको साइंड एनिमेशन, फोटोग्राफी से लेकर सब कुछ है। तो जिसको जो सीखने की इच्छा है उसको सीखने के लिए ये प्लेटफॉर्म फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध है, इसको बिल्कुल चार्ज नहीं है। और मुझे खुशी होती है कि भारतवर्ष के 30 लाख के ऊपर छात्र आज यूज़ कर रहे हैं इसको, लेकिन हमको 30 लाख से खुशी नहीं है, हमारा इतना बड़ा देश है तो इसको कम से कम 3 करोड़ स्टूडेंट्स को यूज़ करना चाहिए। तो जो आज 30 लाख है, अगले 2 साल में हमको 3 करोड़ का टारगेट करना है। आप सब लोग तो यूज़ करो, आपके घर वाले, आसपास के बच्चे, बूढ़े, बुज़ुर्ग, जिसको इच्छा है कुछ सीखने की उसके लिए है यह, यानी रिटायरमेंट के बाद भी कुछ
सीखने की किसी को इच्छा है तो इसमें आ सकते हैं। कोई होम मेकर है, हाउसवाइफ है, जॉब नहीं कर रही है, तो घर में तो खाली बैठे रहते, खाना पीना बनाया उसके बाद क्या करेंगे, बच्चे भी स्कूल के चले गए, तो इनको भी सीखने के लिए इसमें मौका है। तो जिसको सीखना है उसके लिए ये मौका है, तो इसलिए ये स्वयं का आप इस्तेमाल कीजिए, ये है। और एक नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी आईआईटी खड़गपुर में स्टार्ट की है और आप सब उसके मेंबर होना चाहिए, ये भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। भारत के सभी यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस जिसके पास कोई नया कुछ बुक है, डॉक्यूमेंट है, उसको इकट्ठा किया गया है। टोटली 1.3 करोड़ बुक्स डॉक्यूमेंट्स, उसमें आप सर्च करेंगे आपको जो विषय चाहिए उसका बुक वहाँ मिलेगा, तो वो आप इस्तेमाल फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं, इसका भी आप यूज़ कीजिए। और सारे यूनिवर्सिटीज़ को एक उपाय दिया गया है, नेशनल एकेडमिक डिपॉजिटरी। आप मेंबर हुए हैं तो सारे पुराने आपके 19 साल के जितने स्टूडेंट यहाँ पास होके गए वो सब का सर्टिफिकेट उसमें अपलोड कर दीजिएगा, ताकि बाई चांस स्टूडेंट जब ग्रेजुएट होके बाहर जाता है, यूरोप में जाएगा, अमेरिका में जाएगा, मिडिल ईस्ट में जाएगा, दुबई में जाएगा, और बाई चांस अपना सर्टिफिकेट यदि खो देता है तो उसको वेरिफिकेशन करने के लिए या डुप्लीकेट इशू करने के लिए यहाँ आके ठोकर खा के 10 बार इसको मिलो उसको मिलो करने के बजाय अपने अपने रूम में बैठ के ही उसको डाउनलोड कर सकता है, ये सुविधा उसमें दी गई है। तो ऐसे अनेक डिजिटल इनिशिएटिव्स 3-4 साल में चालू हो गए हैं, इसका लाभ आप सबको खुद को भी उठाना है और इसका जितना प्रचार करोगे उतने लोगों को उसका फायदा होगा। इतना कहते हुए मैं यहाँ बंद करता हूँ, और आपको कोई प्रश्न है, कोई सुझाव है तो हम सुझाव सुनने के लिए भी है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ वन वे ट्रैफिक है। AICT का ये बहुत इम्पॉर्टेंट रोल हमने किया है, एक तो फैसिलिटेटर है, दूसरा दूसरों की बात सुनना, और उसमें जहाँ जहाँ अच्छाई मिलती है उसको अपने आप में लेके उसको सुधार करना। इसलिए आपके सुझाव भी हमको अपेक्षित है, आपको कोई प्रश्न है तो उसका उत्तर भी हम देंगे। ऐसे कहते हुए और एक बार सबको शुक्रिया अदा करते हुए मेरे ये 4 शब्द समाप्त करता हूँ, धन्यवाद। शुक्रिया सर, ग्रेटफुल सर फॉर यूर दिस काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन। आई विल ऑल्सो स्प्रेड दिस न्यूज टू अदर पीपल। नाउ वी विल इंटरैक्ट, आप 8-10 क्वेश्चन हम ले सकते हैं डिफरेंट डिपार्टमेंट के बच्चों से, सर उसको आंसर करने के लिए कोशिश करेंगे। माइक वहीं पे है। आई एम एन असिस्टेंट प्रोफेसर फ्रॉम द डिपार्टमेंट ऑफ कंप्यूटर साइंस। फर्स्ट ऑफ ऑल आई थैंक यू सर एंड आई वेलकम यू वंस अगेन। आई थैंक फ्रॉम द कंप्लीट टीचिंग फर्टिनिटी टू हैविंग फोकस टुवर्ड्स टीचर्स एज वेल, दैट यू आर कमिंग अप विद अ प्लान ऑफ 8-module सर्टिफिकेट प्रोग्राम विच इज़ एक्सक्लूसिवली फॉर टीचर्स एंड द PhD स्कॉलर्स। थैंक यू फॉर दैट। Apart from that, I just wanted to ask, the curriculum which is going to be designed for the teacher to undergo that, is it really going to be helpful for the students to match up with the requirement of the industry? Then it is really good. And I wanted even AICT to look into the various prospects so that we can have the placement facility, the institution can get the placement prospects if they are enrolled with the AICT. ताकि ऐसा है कि फर्स्ट ऑफ ऑल दिस प्रोग्राम ऑफ 8 modules इज इन जनरल फॉर पेडागोजिकल, इट इज नॉट फॉर एक्सक्लूसिव पर्टिकुलर सब्जेक्ट। फॉर दैट आफ्टर यू जॉइन द टीचिंग प्रोफेशन यू आर सपोज टू अंडरगो फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम इन द डोमेन एरिया सब्जेक्ट इन विच यू आर गोइंग टू बी एक्सपर्ट। दैट प्रोग्राम इज जनरिक इन नेचर, लेकिन वन फिलोसॉफी विच विल बी इंग्रेन्ड इन ऑल द टीचर्स इज they have to become lifelong learners. Learning should never stop. जिस दिन सीखना बंद हो गया उस दिन हमारी जिंदगी खत्म हो गई, ये हमको समझना चाहिए। Next. My name is Nayyar Iqbal. I am a research scholar. What is your name? Nayyar Iqbal. Nayyar Iqbal. Yes, sir. I am a research scholar in computer science and information technology. With your kind permission, I would like to ask a question. What are the plan for providing licensed version softwares and tools for research purpose? Like MATLAB is not a licensed version, it's a licensed version, so I would like to use that software. Close. So okay, that's it. Okay.
Nair Iqbal ji, aisa hai ki in our opinion, some of these licensed software any organization, government cannot provide because the cost is going to be too exorbitant. However, certain things which are very, very critical and important, for example, we all are today saying that plagiarism is creating a big challenge. Therefore, our minister has given the responsibility to UGC to negotiate with the software for checking the thesis, which is not copied from anywhere else, and make it available to all the universities and institutions in the country. That is very critical. Now, when you talked about MATLAB, I don't know whether you are aware, there is a parallel open source called Scilab, which is almost having all the features of MATLAB. So if you require to get trained and solve certain problems, instead of MATLAB, one can always do on Scilab, which is free of cost. IIT Bombay has created not only CD's version of that, but even training manual version of that, and they keep taking courses for teachers to train them in that. The codes are almost similar. The way you are to use is also almost similar, but it is not MATLAB, but it is called Scilab. But if some college wants to have a MATLAB for exclusive certain purposes, one can certainly buy one or two licenses, not necessarily buy 100 licenses. So I think that is the way forward. And secondly, government is trying to organize possible ways of reducing the costs of this by bargaining in bulk. If an individual college asks for this software, they will say huge amount. If we say that we are going to buy, 100 colleges are going to buy, so dam kam karo, kam karo, kam karo, to usko 100 ke badle mein 500 khareedne wale hai, aur kam karo. So that is the way government is progressing and will be making available some of the software at a much lower cost than what someone is buying. Lekin totally free sabko hone ki sambhavna kam hai, jo hai. Next question. Good afternoon, sir. I'm Dr. Arshia from Polytechnic Associate Professor. I welcome you, sir. Sir, it's a really excellent AICT is going for CBCS pattern, sir. The CBCS pattern is going to really benefit the students, because in this model, what I have feel is the holistic period is there, yoga class is there, due to which the students are going to benefit a lot. Second thing here is regarding the NTPL lectures. If it becomes mandatory for all the staff members to enroll for this NTPL lecture, it becomes a very excellent platform for the students. Yeah, Dr. Arshia ji. What is your specialization? My specialization is electronics and communication engineering. I have done my PhD in control systems. From? JNTU. Dr. Arshia ji, aisa hai. NPTEL you talked about. NPTEL is very popular. I am another member of that. Yeah. So what we have done is a very special thing. If you know that for promotion from assistant to associate, from associate to professor, under the career advancement scheme, there is a mandate that you have to undergo minimum 6 weeks of faculty development program. You are aware of that. Yes. We have done two things. One is, out of those 6 weeks, at least 2 weeks faculty has to spend in industry and get certification that they have done in industry, so that they will get latest what is happening in the industry and bring it to the classroom. This is number one. Number two, these NPTEL courses, which are advanced courses, if the faculty member does that under NPTEL, they are also treated equivalent to having done the faculty development courses. So it is like showing the carrot. आप ये NPTEL कोर्स एडवांस करोगे तो आपको दो हफ्ता बाहर जाके फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम करना नहीं पड़ेगा, ये हमने कर दिया है. तो इसके वजह से आपको वो घर में बैठे बैठे भी यदि NPTEL के 2 वीक के कोर्स करेंगे तो आपको वो सर्टिफिकेट जब मिल जाएगा तो यू आर ट्रीटेड एज हैविंग डन द फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम एंड एडवांस कोर्स यू वुड हैव लर्नड ऑल्सो इन द प्रोसेस. बोथ द थिंग्स आर गोइंग टू बी अचीव. When we are not getting the chance for getting to supervise the students, due to which our research experience is getting stagnated. Madam, aap at least lucky hai ki you are part of the university. If the university takes care of having in some senate resolution, academic council mein, ki polytechnic teachers also can guide students of engineering college, it is very easy. But the real challenge is outside polytechnics, which are standalone polytechnics, unko real difficulty hai. Hum to keh rahe ki unko bhi co-guide hone ki anumati deni chahiye.
फुल गाइड शायद नहीं हो सकता बिकॉज यू कैनॉट नहीं अंडर पॉलिटेक्निक यू कैनॉट टेक स्टूडेंट्स बट स्टूडेंट्स कैन बी टेकन इन सम यूनिवर्सिटी और इंजीनियरिंग कॉलेज तो वहाँ आपको को गाइड होने के लिए आपको यदि परमिशन मिल जाएगी तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा नहीं को गाइड ऑफिशियली अनऑफिशियली इनफॉर्मली इज ऑलवेज अलाउड अब ऑफिशियली करने के लिए हम कोशिश करेंगे यूजीसी से बात करेंगे इसके बारे में ठीक है ना अभी तक मूक्स के कोर्सेज के सर्टिफिकेशन के लिए चार्जेस नहीं है आगे में शायद आ जाएंगे लेकिन एक मिनट मैं आ रहा हूँ उसको तो मूक्स बनाने के लिए कोर्स बनाने के लिए गवर्नमेंट से फंडिंग है लेकिन बाद में कितने छात्र उसमें रजिस्टर करेंगे एग्ज़ाम लेंगे इसका नंबर पता नहीं है इसलिए बजट प्रोविजन नहीं है लेकिन जब चार्ज भी किया जाएगा इट विल बी वेरी नॉमिनल एक कोर्स के लिए 3 credit कोर्स है तो उसको मैक्सिमम 1,000 rupees चार्ज किया जाएगा 1,000 फॉर दैट एंड गवर्नमेंट इज ऑल्सो थिंकिंग ऑफ गिविंग सम काइंड ऑफ रिलैक्सेशन और रीइंबर्समेंट टू स्टूडेंट्स बिलोंगिंग टू सम इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लासेस SC ST उसके लिए कंसेशन देने का भी सोच है लेकिन जो जिसके घर में इनकम अच्छा है वो भी फ्री में क्यों लेना चाहिए उसके लिए तो चार्ज करने की संभावना है वुमन के लिए होना चाहिए सर हाँ नहीं वही कह रहा हूँ मैं तो वो किसको देंगे नहीं देंगे लेकिन आज के दिन नहीं है आज के दिन फ्री है मूक्स में फ्री है आप शायद जो रेफरेंस कर रही है NPTEL का कर रही है हाँ NPTEL को हमने कहा है कि NPTEL को भी मूक्स में ही आना चाहिए और इसके जरिए ही करना चाहिए हम उनको पीछे लगे हुए हैं और ये जब हो जाएगा शुरू में तो हमने कहा है कि ये फ्री में है क्योंकि ये ज़्यादा लोगों को पहले प्रचार करना है होना है बाद में ज़रूरत पड़ेगा बजट बहुत ज़्यादा हो रहा है तो हम 1,000 rupees फॉर वन कोर्स वो चार्ज करेंगे इट इज़ लाइक एग्जामिनेशन फी आप यूनिवर्सिटी में भी तो एग्ज़ाम कंडक्ट करने के लिए फ़ी देते हैं वो उस ढंग से वो रहेगा और उसमें जिसको कंसेशन देना चाहिए वो भी डिसाइड किया जाएगा तो उनको कंसेशन भी मिलेगा इससे फ्रॉम मैनेजमेंट हाँ हाँ my question to you is in regards to the scholarship and we talk about plagiarism. In plagiarism, it's not only about copying the content, but also as your friend mentioned, that software. So even if you use MS Office and that is not a licensed version, that is also included under plagiarism. So what are the provisions we have as a student to get access to that as a free copy of that? Second question is that when we talk about quality of the education, this premier education, education institutions like IMIT and all of us who are not them, this somehow discriminates us based on where we are studying from. And it goes to the scholarship amount and also to the employment schemes where they are exempted from the UPC net or JAP. So can we bridge this gap and शराफत हुसैन जी पहला तो आपका ये सवाल था कि ये जो लाइसेंस सॉफ्टवेयर है ये बहुत सारे स्टूडेंट्स फॉरगेट स्टूडेंट्स सम ऑफ द फैकल्टी आल्सो यूज पायरेटेड वर्जन एंड देयरफॉर इफ दे आर कॉट देर विल बी अननेसेसरी चार्जेस एंड चैलेंजेस सो वी मस्ट अवॉइड दैट इन एनी केस हाउ डू वी मेक दिस अवेलेबल सर्टन थिंग्स which are common and required for everyone, UGC, MHRD is thinking of providing that. But all kind of software, giving it to everyone may be very difficult task. As I said, we can have a collective bargaining and get the prices down so that individual university, college will be able to afford the cost for buying that. And that is the first part of the story. The second part which you talked about
the disparity between IITs, IIMs and ordinary other engineering colleges and universities. I think this problem is of that of perception. वो शुरू में वो ब्रांड बन गया है तो इसलिए वो लोग लगता है कि वहाँ अच्छा है. ऐसा ज़रूरी नहीं कि IIT से पास हुए ऑल द ग्रेजुएट्स आर ऑफ द एक्सलेंट क्वालिटी. नॉट नेसेसरी. एंड इट इज़ ऑल्सो नॉट नेसेसरी दैट समवन हु इज़ कमिंग आउट फ्रॉम मनु इज़ बैड. ही मे बी बेटर देन एन IIT ग्रेजुएट. एंड दिस इज़ ऑलरेडी प्रूव्ड बाय सम ऑफ द कंपनीज टेकिंग स्टूडेंट्स फ्रॉम Tier 2, Tier 3 cities, and they have performed exceedingly well in the institution. Why is the development of education? No, I will come back. No. You are talking about Prime Minister's special fellowship program for 8 CGPA and above, those who have got it, to get into PhD program and scholarship of 70,000-75,000. IIT undergraduates directly get PhD permission, whereas it is not there today for other institutions. This year itself, there was a lot of discussion on this aspect, and there are 1,000 scholarships provided, but only 135 could be selected. There are two problems. One is, despite this facility, many IIT graduates still don't want to do M.Tech, Ph.D. here. They want to go abroad and do it. This is one problem. Second problem is, why only IITs? And it is already expanded to NITs, ISERs, and when we said this, it was also accepted that soon we will also open it to other engineering colleges. Minimum that 80-85% marks in your bachelor's degree, and you have to have the GATE score, which is of a minimum threshold value, top percentile score in that. If such a student is there, they should also be given. This is already being considered for this next year. Okay. Very good. Please start on. You have very less time. Yeah. It is fortunate to have you here. Thank you so much for being our chief guest. And I would like to mention, I am a student of MBA first year. My name is Saima Masood. Sir, I would like to ask a question that you just talk about the higher number of institutions in India, which AICTE approved. So we are just paying the quality, we are just paying the quantity of education. AICTE is just paying the attention on the quantity, but not the quality as far as I concerned. That's why we are facing the problems of unemployment, which even does not exist. So what about how did they get approved by the AICTE? There are so many private institutions which are not giving the quality of education to the students. That's it. Thank you, sir. Saina ji, what happened in the past, I cannot explain. Since we are being very strict on this account today, and in fact, rather than opening new colleges, many colleges are getting closed when I joined here. So I think what happened in the past, let us not go back into the history and blame someone. Whatever has happened, let us try to correct that. No, that is positive attitude actually. नहीं नहीं अफोर्डेबल जब कह रहे हैं कि वहाँ दो टाइप के इंस्टीट्यूशंस है. एक इंस्टीट्यूशन है वो प्राइवेट काफ़ी ज़्यादा चार्ज करने वाले भी है, और बहुत सारे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे बहुत कम फी का भी इंस्टीट्यूशन है. तो आपके पास दोनों प्रोविज़न है, आपको कहाँ जाना है आपको तय करना है, पहली बात. दूसरी बात यह है कि गवर्नमेंट ने एक अच्छा काम ये किया है कि जिसको अफोर्डेबल नहीं है लेकिन इंटरेस्ट है, पैशन है, मेरिट है, उसको कम से कम बैंक का जो लोन मिलना चाहिए फी पे करने के लिए उसको आसान किया गया है, और विदाउट मच इंटरेस्ट रेट, और वो भी रीपेमेंट आफ्टर ग्रेजुएशन 2 साल के बाद देने के प्रोविज़न किया है. तो इस माध्यम से अफोर्डेबिलिटी डज नॉट ओनली मीन फी शुड बी लेस, क्योंकि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इज़ डायरेक्टली डिपेंडेंट ऑन हाउ मच यू स्पेंड. गवर्नमेंट में तो गवर्नमेंट का फंड आता है, तो प्राइवेट को हम बोलेंगे कि 20,000 ही लेना है, फिर वो सैलरी देंगे नहीं फैकल्टी को. फैकल्टी को सैलरी नहीं देंगे तो क्वालिटी ऑफ फैकल्टी ठीक नहीं रहेगी. फिर इसलिए इक्वेशन ऐसा है कि हमको दोनों को देखना पड़ेगा. आपको अच्छा एजुकेशन गवर्नमेंट कॉलेज में लेस फी में भी मिलता है, और ज़्यादा फी दे के प्राइवेट कॉलेज में भी मिल सकता है. तो दोनों चैनल है, और प्राइवेट में जाने से फिर आपको लोन आसानी से मिलना चाहिए, इसमें गवर्नमेंट का प्रयास है, ताकि आप अपने पैरों पर खड़े होके आफ्टर ग्रेजुएटिंग
See, आप लोन लिया है ना, तब आपके मन में भी रहेगा कि मुझे ये लौटाना है, तो पढ़ाई भी अच्छा करोगे, पास होने के बाद अच्छा जॉब पाओगे और आसानी से उसको रिपे भी कर सकोगे. सो दोनों ऑप्शन है इसमें. हेलो सर, गुड मॉर्निंग, माय नेम इज मोहम्मद यासर रशीद एंड आई एम बीटेक स्टूडेंट फ्रॉम फर्स्ट ईयर. स्लो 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 स्लो. नहीं, वो थोड़ा स्टाइल में बोलते हैं नाश्ता. माय नेम इज मोहम्मद यासर रशीद एंड आई एम बीटेक फर्स्ट ईयर स्टूडेंट. सर, वी द डिपार्टमेंट ऑफ सीएसआईटी हैज अंडरगॉन 3 वीक्स इंडक्शन प्रोग्राम सक्सेसफुली एंड successfully, and it was great. We enjoyed a lot. But sir, I want to stop here and I want to tell you that this induction program, they was too long. And this induction program, sir, its engagement may make our coursework, sir, quite short. So maybe you could do something for this to get out of this complicated situation. Thank you. So our idea is, in the first semester, because we are spending 3 weeks in the induction program, the content of the courses of the first semester should be reduced. And if required, the examination of the first semester can be little later than the other semester, third, fifth, seventh semesters, and they will become level playing from the second semester onwards. This is a suggestion which we are making because we have a varied experience. There are places where induction program is run only for 1 week. There are also institutions like IIT Gandhinagar, they are running it for 5 weeks and they have an excellent experience. And there are 2-3 institutions like IIT Hyderabad, IIIT Hyderabad, then IIT BHU, they ran for 3 weeks. And the general consensus was 3 weeks is required and good enough. Therefore, we have boiled down to 3 weeks. But if some institution has very special things, see, whatever AICT says should not be taken as gospel truth. Bible, Quran, Bhagavad Gita nahi hai. Thoda badal karna hai to apne apne dhang se kar sakte hai. To isliye aapko yadi lag raha hai, aapke bhi faculty ko lag raha hai, to 2 hafte ka karo, no problem. Ya lagta hai ki 3 hafte mein kuch nahi ban raha hai, 4 hafta chahiye, wo bhi karo. To ye hum flexibility hamesha rakhte hain. Lekin hamara anubhav ye hai ki 3 week karne se bahut acha ban raha hai, isliye humne suggest kiya hai. और इसलिए आप जो कह रहे हैं वो भी बराबर है कि बाद में कॉम्प्रेस नहीं करना चाहिए. फर्स्ट सेमेस्टर का कोर्स कंटेंट आप ही रिवाइज कर रहे हैं, तो उसको थोड़ा एक एक चैप्टर कम करके उसको सेकंड सेमेस्टर में डाल सकते हैं. तो दीज आर ऑल पॉसिबिलिटीज विच एवरी यूनिवर्सिटी शुड एक्सपेरिमेंट देर ओन इनोवेटिव आइडियाज एंड कंटिन्यू विद दैट. ओके, and our I wish to request our honorable vice chancellor to give his presidential address, so that after that we will have a national anthem, after that a group photograph is there, then followed by tea, please. Assalamu alaikum, namaskar, and good afternoon to all of you. I am really thankful to Professor Anil for coming all the way. Aapne itna waqt diya, takleef uthai yahan aake. और मैं समझता हूँ कि आज कंप्यूटर साइंस की बिल्डिंग से इनॉग्रेशन से ज़्यादा ये आज का इंटरेक्शन यूज़फुल रहेगा हमारे स्टूडेंट्स के. ये मुझे अंदाज़ा है वक्त का, और मैं लेकिन कुछ बातें मैं कहना चाहूँगा और कुछ रिक्वेस्ट भी आपसे, कि यहीं से मैं शुरू करता हूँ कि इंडक्शन की जो बात है, तो इसमें मुझे ऐसा लगता है और आप भी एग्री करेंगे कि अगर हम ये रेकमेंड करें कि फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम थोड़ा अलग हो, तो एग्ज़ामिनेशन डिवीज़न के लिए एक प्रॉब्लमेटिक इशू बन जाएगा, क्योंकि एग्ज़ाम सिस्टम ज़्यादा ड्रैग हो जाएगा एक पर्टिकुलर. तो उसके बजाय हम अगर या तो ये कर लें कि पहली बात तो वही है जैसा आपने फरमाया कि हम क्योंकि अपने कोर्सेज खुद डिसाइड करते हैं, तो हम अपनी कॉम्पिटेंट बॉडी से अप्रूवल करा लें और कोर्स कंटेंट रिड्यूस कर दें. वी कैन रिड्यूस द अमाउंट ऑफ दी hardcore teaching which we do in first semester. This could be one option, and that is the best one. Second, ये भी हो सकता है कि हम अगर बिल्कुल strictly academic programs की तरह इसको चलाएँ जो हमें चलाना चाहिए, तो उसको अटेंडेंस में भी काउंट करें, क्योंकि अटेंडेंस का भी एक इशू आ सकता है कि इंडक्शन पीरियड की अगर अटेंडेंस होती है तो वो अटेंडेंस बहुत ज़रूरी होगी, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि इंडक्शन प्रोग्राम रेगुलर कोर्स कंटेंट से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये चीज़ वो है जो उसको पूरे 3 या 5 साल काम आएगी. कोर्स कंटेंट सेमेस्टर टू सेमेस्टर चलता है. तो मैंने भी वो देखे थे प्रपोजल जो भी आए हैं इंडक्शन के, जिनको हम शायद इन लेटर इंस्पिरिट नेक्स्ट सेमेस्टर से
करेंगे. थोड़ा बहुत हम सब लोग इंडक्शन करते हैं, ओरिएंटेशन करते हैं, वो बड़ा ज़रूरी होता है. दूसरी चीज़ जो मैं ये शेयर भी करना चाहूँगा सर के साथ कि हमारे यहाँ एक बड़ा इशू था ये जब मैंने यहाँ ज्वाइन किया कि पॉलीटेक्निक के जो फैकल्टी मेंबर्स हैं हमारे उनके लिए ओरिएंटेशन कोर्स की परमिशंस नहीं मिला करती थी क्योंकि वो अभी तक क्लैरिटी नहीं थी कि ये यूजीसी से गाइडलाइन है कि एआईसीटी के हिसाब से चलना है. तो हमने कम से कम ये किया कि जो टीचर जाता है किसी ओरिएंटेशन के लिए तो कुछ सीखता है. तो हम थोड़ा लिबरल रहे, लेकिन अगर इसमें एग्जैक्टली जैसा आपने कहा कि स्पेसिफिक कोर्सेज आप हमारे यानी न सिर्फ बीटेक बल्कि पॉलिटेक्निक के लिए हो जिसमें उनका ओरिएंटेशन हो सके तो वो चीज़ बड़ी क्रूशियल होगी क्योंकि डेफिनेटली पॉलिटेक्निक और इंजीनियरिंग कॉलेजेस हमारे उन सब्जेक्ट्स को हैंडल करते हैं जिसमें शायद सबसे ज़्यादा चेंज आती है क्योंकि हमारे ह्यूमैनिटीज़ में इतनी चेंजेस नहीं आती हैं, कॉमर्स की फील्ड में इतनी नहीं आती हैं जितनी कि साइंसेज में आती हैं. और हमारे बीटेक को कोर्सेज हों या पॉलिटेक्निक हो वो ना सिर्फ प्योर साइंसेज बल्कि अप्लाइड साइंस से रिलेटेड है जिसमें पीछे 50 साल में बहुत चेंजेस आई हैं. इनफैक्ट 10 साल में 5 साल में बहुत कुछ आ चुका है और उसमें अगर हमारे टीचर्स अपडेट नहीं होते और उसको हम बहुत अच्छी बात है मुझे अच्छा लगा कि अगर उसको कैश से लिंक कर दें कि अगर आपने ये कोर्सेज नहीं किए तो ये प्रमोशन नहीं होगा तो दैट वुड बी द मोस्ट वंडरफुल थिंग. बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि इंक्रीमेंट से भी लिंक करिए और मैं भी उसमें इंक्लूडेड हूँ कि इफ़ वी परफॉर्म एक परफॉर्मेंस इंडेक्स होना चाहिए, असेसमेंट होना चाहिए कि हाउ आई एम परफॉर्मिंग एज अ वाइस चांसलर, हाउ माई टीचर इज़ परफॉर्मिंग एज इज टीचर और मेरे इंक्रीमेंट्स भी हमारे उससे लिंक्ड हो क्योंकि वो एक इंसेंटिव से क्योंकि शायद वो कुछ बच्चों ने नोट ना फिल्म्स की शूटिंग बंद कराई क्योंकि वो ठीक नहीं थी, वो कैंपस को गंदा कर रही थी तो मिनिस्टर्स के कहने पे भी आपने उसे नहीं करा. तो मिनिस्टर्स की बात ना मान के भी सर के प्रोग्रेस नहीं रुकी, ग्रोथ नहीं रुकी, आज ये आईसीए डायरेक्टर है. तो आई कुड रीड दैट फाइन लाइन जो आपके लिए भी मैसेज है कि जब ठीक कर रहे हैं तो उसमें अगर ऊपर से भी किसी का प्रेशर आता है, रिकमेंडेशन आती है, नहीं सुनना. जो चीज़ इंस्टीट्यूशन के लिए ठीक है, सिस्टम के लिए ठीक है, उसको हमें करना है स्ट्रिक्टली क्योंकि आज नहीं कल उसको सिस्टम भी अप्रिशिएट करता है, हमारी गवर्निंग बॉडीज़ भी, हमारे पॉलिटिकल सिस्टम भी, हमारे नेता भी उसे रियलाइज़ करते हैं. तो हमेशा हमें जाना उस चीज़ की तरफ जाइए जो हमारे लिए अच्छा हो. एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट के जैसा यहाँ हम सर की शख्सियत में देखते हैं और जैसा आपने भी कहा द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ द क्वालिटी. वी शुड डू जस्टिस विद वॉट एवर वी आर डूइंग और उसके लिए देखिए कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं. आप लोगों के लिए, यंगस्टर्स के लिए ये बड़े चैलेंजेस होते हैं क्योंकि चारों तरफ के अट्रैक्शंस बहुत हैं उस मोबाइल को मिला के जो हमारी जेब में रखा रहता है. वहाँ से अपने आप को खींच के वापस लाना, पढ़ाई की तरफ ध्यान देना, कंस्ट्रक्टिव काम में रहना, पॉजिटिव रहना, इसके लिए बड़ी कोशिश की ज़रूरत है. लेकिन जब तक यह नहीं करेंगे हम उस क्वालिटी के लेवल पर नहीं पहुँचेंगे जहाँ लोग हमारी तरफ देखें और हमसे काम कराएँ. मैं आपका सर एक दफ़ा फिर शुक्रिया अदा करता हूँ आपकी तशरीफ आने का और आप सबका. और मुझे उम्मीद है कि हमारी नई सीएसआईटी की बिल्डिंग, जैसा कि यहाँ ट्रैक रिकॉर्ड है उस कॉन्ट्रैक्टर का जो बिल्डिंग्स बनाते हैं, कि शायद हमें और जल्दी एक महीने पहले तो मे बी नेक्स्ट ईयर तक ये बिल्डिंग हमारी तैयार हो जाएगी. मेरी नेक ख्वाहिशात और मुबारकबाद सीएसआईटी डिपार्टमेंट के सब बच्चों को और स्टाफ को. बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच. मैं नेशनल अनितम के लिए बच्चों को स्टेज पे बुलाना चाहता हूँ. जय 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 जय